हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। हमें अपने फ़ोन में एक प्रॉब्लम है छोटी सी, जो हमें शो होती होगी, देखने को मिलती होगी कि हमारे जो फ़ोन का जो वॉल्यूम होता है, जो साउंड होता है, वो हमें कभी कभी नहीं सुनाई देता है, या फिर अगर आता है वॉल्यूम साउंड आता है तो बहुत ही स्लो आता है। मान के चलिए कि ना के बराबर ही आता है, और हमें लगता है कि हमारे जो फ़ोन का जो स्पीकर है वो ख़राब हो गया है, सही नहीं है, तो हम उसे सर्विस में जाके वहाँ पे ठीक कराने ले जाते हैं। बट हमें पता नहीं होता है कि ये जो प्रॉब्लम हो रहा है हमारे मोबाइल में, इसका ये बहुत ही छोटी सी प्रॉब्लम, और इसका सॉल्यूशन हमारे फ़ोन के सेटिंग में ही मिल जाएगा। बहुत छोटी सी ट्रिक है जो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि अगर आपके फ़ोन में ये वाली प्रॉब्लम शो होती है कि साउंड का प्रॉब्लम, कि आपको रहते रहते साउंड बहुत स्लो आता है या फिर नहीं आता है, तो आप कुछ सेटिंग है, कुछ ऐसी ट्रिक है जिसको आप यूज़ करेंगे तो आपके जो फ़ोन की ये जो प्रॉब्लम है वो मिनटों में ठीक हो जाएगी, और आपको कहीं भी अपने फ़ोन को रिपेयर करके या फिर सही कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आखिर ऐसी कौन सी ट्रिक है? बहुत ही छोटी सी ट्रिक है, और चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे वो आपको ट्रिक्स मिल जाएगी जिसके बारे में हमें पता नहीं होता है। तो यहाँ पे मैं अपने सेटिंग्स को ओपन कर लिया, मोबाइल की सेटिंग को। अब यहाँ पे हम जाएंगे तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है, और आपको यहाँ पे अपने मोबाइल की सेटिंग में साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन को ढूंढ लेना है, जहाँ से आपका जो साउंड्स होता है आपको वहाँ पे चले जाना है। अगर आपको नहीं मिले तो आप सर्च वाले में भी जाके आप साउंड वाले लिखेंगे तो आपको आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं साउंड वाले पे जाऊँगा। साउंड वाले पे जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा वॉल्यूम वाला ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे वॉल्यूम है, यहाँ पे रिंगटोन है, और यहाँ पे अलार्म है। तो अगर ये कम रहेगा तो आपको कहाँ से साउंड आएगा ये हमें बिल्कुल पता है। तो यहाँ पे आपको आप अपने हिसाब से आप अपने मीडिया, यानी कि जो आपका कॉलर ट्यून होता है जो आपने लगाया है, उसको आप मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पे आप रिंगटोन, यहाँ पे मैंने अपना साइलेंट किया मोबाइल, इसलिए यहाँ पे ज़ीरो पे है, एकदम लो पे। यहाँ पे आप इसे भी आप मैनेज कर सकते हैं, यहाँ पे अलार्म का। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल की साउंड को आप मैनेज कर सकते हैं, जो जिससे आपका जो प्रॉब्लम है साउंड का वो सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ से आप अपने हिसाब से आप मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पे आप फुल कर सकते हैं, मीडियम चाहते हो आप मीडियम भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये जो पहली ट्रिक है ये आपको पता चलिए कि यहाँ से आप अपने साउंड का जो प्रॉब्लम उसको आप सॉल्व कर सकते हैं यहाँ पे साउंड वाले ऑप्शन में जाके। तो ये पहली ट्रिक थी। अब बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे दूसरे ट्रिक के ऊपर। तो यहाँ पे आपको सिंपली सर्च वाले में जाना है, और सर्च वाले में जाने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है डू नॉट। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है डू नॉट डिस्टर्ब। ये वाले ऑप्शन पे आपको चले आना है। ये वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको शो हो जाएगा, जहाँ पे लिखा है इनेबल नाउ। तो यहाँ पे आपको देखना है कि कहीं आपसे गलती से डू नॉट डिस्टर्ब वाला ऑप्शन इनेबल तो नहीं हो गया, ऑन तो नहीं होगा, क्योंकि इसकी वजह से तो यहाँ पे आपको डू नॉट डिस्टर्ब वाला ऑप्शन है, इसको आपको ऑन नहीं करना, सिंपली ऑफ़ करके रखना है। अगर ऑन रहेगा तो आपको कोई डिस्टर्ब ही नहीं कर रहा है, आपके मोबाइल पे ना कॉल आएगा ना मैसेज या फिर कुछ नहीं आएगा, तो वैसे ही आपका फ़ोन में आवाज़ नहीं आएगी, साउंड नहीं आएगा। तो इसको आपको सिंपली ऑफ़ करके रखना है, इनेबल करके नहीं रखना है। तो ये आप अपने फ़ोन में चेक कर ले एक बार ज़रूर से। तो ये दो ट्रिक थी, बहुत ही छोटी सी ट्रिक थी जिसको आपको पता होना चाहिए। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी, ट्रिक समझ में आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जो करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।